નવસારી જિલ્લામાં છેલ્લા 24 કલાકમાં 1.5 ઇંચ વરસાદ વરસી ચૂક્યો છે તો વહેલી સવારથી 2 કલાકના સમયગાળામાં ગણદેવી તાલુકામાં 2.5 ઇંચ વરસાદ નોંધાયો જ્યારે ચીખલીમાં 1 ઇંચ વરસાદ નોંધાયો હતો હવામાન વિભાગની આગાહી પ્રમાણે જિલ્લામાં સર્વત્ર વિસ્તારમાં વરસાદી માહોલ છવાયો છે ડાંગર રોપણી માટે વરસાદ અતિ ઉપયોગી બન્યો છે नवसारी जिल्ला माटे सौथी मोटा समाचार सामे आव्या छे जिल्ला माटे जीवादोरी समान कैलिया डेम 70% भराई जता सिंचाई विभाग द्वारा वार्निंग लेवल जाहिर करवामां आव्युं छे डेम नुं ओवरफ्लो लेवल 113.40 मीटर होय ओवरफ्लो थवा माटे मात्र 2 मीटर बाकी रहता आवतीकाले डेम ओवरफ्लो थवानी संभावना छे डेम वार्निंग लेवल सुधी पहोंचता 27 थी वधु गामोने एलर्ट रहेवा माटे सूचना अपाई छे नवसारी जिल्लाना वाजदा तालुकाना घोड़माड़ गाममां 10 मस्ता पाणीमांथी पसार थवा लोको मजबूर बन्या छे वाजदाना घोड़माड़मां कासट पाड़ा फळियामां रस्ता पर आवेला गन्नाड़ामां सामान्य वरसादमां पण पाणी भराई जता स्थानिकोने हालाकी वेठवी पड़े छे जेना कारणे विस्तारना लोको पाणीना प्रवाहमांथी पसार थवा मजबूर बन्या छे छेल्ला 30 वर्षमां आ स्थितिमां बदलाव आव्यो नथी जेथी लोको चोमासानी सीझनमां पाणीमांथी पसार थवा जोवा मळ्या छे નસવાડી તાલુકામાં સતત વરસાદ વરસતા અશ્વિન નદી બે કાંઠે થઈ છે અશ્વિન નદી બે કાંઠે વહેતા પાણીના સ્તર ઊંચા આવતા આસપાસના ખેડૂતોને ફાયદો થશે ધોધમાર વરસાદ વરસતા નીચાણવાળા ખેતરોમાં પાણી ભરાયા હતા પાણી ભરાયેલા ખેતરમાં ખેડૂતોને જમીન નુકસાની થવાની સંભાવના છે ખેડાના વાસણા ખુર્દથી દેનદરડાને જોડતા બ્રિજની કામગીરી ચાલુ છે ત્યારે બ્રિજનો સપોર્ટ વાત્રક નદીમાં પાણીનો ભારે પ્રવાહમાં વહી ગયો હતો ત્યારે સબ સ્ટ્રક્ચર પાણીનો પ્રવાહને કારણે તૂટી જતા બ્રિજને કોઈ નુકસાન છે કે નહીં તે અંગે તપાસ કરવા ગ્રામજનોએ માંગ કરી છે બ્રિજમાં કોઈ ક્ષતિ જણાય તો તેને ઝડપથી દૂર કરવા ગ્રામજનોએ રજૂઆત કરી વડોદરામાં પડેલા નજીવા વરસાદે તંત્રની પ્રી મોન્સૂન કામગીરીની પોલ ખોલી દીધી હતી વડોદરામાં થોડો જ વરસાદ પડતા તરસાલીના વિશાલનગરના મેઇન રોડ પર નાગરિક પુરવઠા વિભાગની અનાજ ભરેલી ટ્રક ખાડામાં ફસાઈ ગઈ હતી આ દરમિયાન ટ્રકનું ટાયર રોડના પુરાણમાં ફસાઈ જતા ટ્રક પલટી ખાઈ ગઈ હતી મહામહેનતે ટ્રકને બહાર કાઢીને સરકારી અનાજનો જથ્થો ખાલી કરવામાં આવ્યો હતો બાદમાં ટ્રકને બહાર કાઢવાની કામગીરી હાથ ધરવામાં આવી હતી સુરતમાં વરસાદી પાણીમાં પોલીસ વાન બંધ પડી જતા ફાયર બ્રિગેડ દ્વારા રેસ્ક્યુ કરવામાં આવ્યું હતું મોડી રાત્રે લીંબાયત ઝોન વિસ્તારમાં ભારે વરસાદ પડ્યો હતો ભારે વરસાદના કારણે પોલીસ વાન બંધ પડી હતી આંજણા ફાર્મ પાસે ટોરેન્ટ પાવરની ઓફિસ પાસે પાણી ભરાયા હતા નાઇટ પેટ્રોલિંગમાં પોલીસની પીસીઆર વાન બંધ પડતા કુંભાલ ફાયર વિભાગ દ્વારા રેસ્ક્યુ કામગીરી કરાઈ હતી દોડા બાંધી પોલીસ પીસીઆર વાનને કાઢવામાં આવી હતી મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્ર પટેલ સમક્ષ કચ્છના ધારાસભ્યના પુત્ર વિરુદ્ધ રજૂઆત કરવામાં આવી છે અબડાસાના ભાજપના ધારાસભ્ય પ્રદ્યુમનસિંહ જાડેજાના પુત્ર અર્જુનસિંહ જાડેજા સામે ખનિજ ચોરીનો આક્ષેપ કરી અરજી કરી હતી વિન્ડફાર્મ કંપનીઓ સાથે રાખી અર્જુનસિંહ જાડેજા ખનિજ ખનન કરી દાદાગીરી કરતો હોવાનો અરજીમાં ગંભીર આક્ષેપ કરવામાં આવ્યો છે તેમજ ધારાસભ્ય પુત્રની ખાણમાં યોગ્ય તપાસ કરવા અરજીમાં માંગ કરી હતી બ્રિજ સિટી સુરતમાં વધુ એક ઓવરબ્રિજનું લોકાર્પણ કરાશે ઓવરબ્રિજનું લોકાર્પણ થતા આઉટર રિંગ રોડ પર શરૂ થશે મુખ્યમંત્રીના હસ્તે 180 કરોડના ખર્ચે બનેલ ઓવરબ્રિજનું લોકાર્પણ કરાશે સાથે રિંગ રોડના 4 ફેઝનું પણ આજે લોકાર્પણ થશે લોકાર્પણ પૂર્વે ઓવરબ્રિજની આસપાસ નયનરમ્ય આકાશી નજારો જોવા મળ્યો હતો સૌરાષ્ટ્ર યુનિવર્સિટીમાં એનએસયુઆઈએ યુનિવર્સિટીને રાજકીય અખાડો બનાવતા વિરોધ પ્રદર્શન કર્યું છે ઇન્ચાર્જ કુલપતિ ગિરીશ ભીમાણી કોલેજમાં જોખમી ચલાવતા હોવાનો આક્ષેપ કરી યુનિવર્સિટીનું બેસણું યોજી વિરોધ નોંધાવ્યો હતો સૌરાષ્ટ્ર યુનિવર્સિટી કેમ્પસમાં થતા ભ્રષ્ટાચારને લઈને વિદ્યાર્થીઓએ ઉચ્ચ શિક્ષણ વિભાગનું બેસણું કરી તેમજ કરાર આધારિત પ્રોફેસર અને કર્મચારીઓની ભરતી ન કરવામાં આવી હોવાનો પણ આક્ષેપ કર્યો દૂધસાગર ડેરી સાગર દાણ કૌભાંડ મામલે મહેસાણા સેશન્સ કોર્ટે ચુકાદો જાહેર કર્યો તેવી શક્યતા છે મહારાષ્ટ્રમાં દાણ મોકલવા મામલે ફરિયાદ દાખલ થઈ હતી આ કેસમાં વિપુલ ચૌધરી અને પૂર્વ નિયામક મંડળના સભ્ય અને પૂર્વ એમડી આરોપી છે આ કેસમાં ખાસ સરકારી વકીલ તરીકે વિજય બારોટની નિમણૂક કરાઈ હતી
वडोदरा शहर और वुड़ा विस्तार में इलेक्ट्रिक सीटी बस दौड़े जेना वडोदरा कोर्पोरेशन 200 ई बस खरीदशे। कोर्पोरेशन द्वारा स्पेशल पर्पज व्हीकल कंपनी उभी करवामां आवी छे। म्युनिसिपल कमिश्नर, डेप्यूटी म्युनिसिपल कमिश्नर, स्टेन्डिंग कमिटी चेरमेन, डीसीपी ट्राफिक सहित 6 अधिकारी कंपनी में हशे। आ तमाम लोग कंपनी प्रोजेक्ट संचालन करने जुदी जुदी पॉलिसी फ्रेम करने काम करशे। पोरबंदर में मधदरीय कोस्टगार्डन इमरजेंसी रेस्क्यू कर मिलती माहिती प्रमाण कार्गो जहाज में क्रू मेंबर की तबियत लथड़ता कोस्टगार्ड की मदद मांगी जी। कोस्टगार्ड द्वारा क्रू मेंबर ने हेलिकॉप्टर मदद की एयरलिफ्ट कर सारवार माटे सिविल होस्पिटल में खसेड़ाया था। यात्राधाम डाकोर में छेल्ला 7 दिवस की अमरनाथ उपवास करती विधवा महिला ने न्याय मळ्यो छे। डाकोर की प्रजा की हाजरी में शहर प्रमुख राकेश तंबोड़ीए पोताना ज भाईए गैरकायदेसर दबाण ने दूर करवानी बाहेधरी आपी हती। दबाण दूर करवानी खातरी आपता विधवा महिला जैमिनी बेने आमरणात उपवास छोड़्या हता। नवसारीना खैरगाम तालुका में नकली पोलीसे वेपारी पासेथी धाक धमकी आपी पैसा पड़ावता समग्र मामलो असली पोलीस पासे पहोंच्यो हतो। नकली पोलीसना कारनामा सांभळी खैरगाम पोलीसे आरोपी ने धरपकड़ करी हती। नकली पोलीसे भंगारना वेपारी ने क्राइम ब्रांचना माणसनी ओळख आपीने बे नंबरनो माल राखता होवानुं जणावी रूपया 25,000 पड़ावी लीधा हता। राजकोट में आईटी द्वारा त्रीजा दिवसे पण सर्च ऑपरेशन हाथ धरवामां आव्युं हतुं। राधिका शिल्पा अने जेपी ज्वेलर्स तेमज वर्धमान बिल्डरों ने त्यां आईटी विभागे तपास हाथ धरी हती। बे दिवसना सर्च में 25 बैंक एकाउंट हाथ लाग्या हता। रूपया 4 करोड़ नी रोकड़ अने शंकास्पद डॉक्यूमेंट कब्जे करवामां आव्या हता। 17 बैंक लॉकर आईटीए तपास माटे सीज कर्या हता। उत्तर प्रदेश सीएम योगी आदित्यनाथे 35 करोड़ वृक्षारोपण लक्ष्य पर पूर्व सीएम अने समाजवादी पार्टी सुप्रीमो कटाक्ष कर्यो हतो। अखिलेश यादवे ट्वीट करता लख्यू छे के सांभळ्यू छे के एक दिवस में 35 करोड़ वृक्षों रोपी दीधा छे ने लागे छे के ते तमाम टामेटाना हशे। जो कि आ रेकॉर्ड ब्रेक वृक्षारोपण नहीं भ्रष्टारोपण छे। सीएम योगी आदित्यनाथे वेबिनारना माध्यमथी संबोधन दरमियान कह्युं हतुं के आ वर्षे वृक्षारोपण अभियान में 35 करोड़ वृक्षों लगावानुं लक्ष्य छे जे अंतर्गत 22 जुलाईए 30 करोड़ वृक्षों लगावाशे। देशना केटलाक विस्तारों में 1 किलो टामेटानो भाव रूपया 200 ने पार थयो छे त्यारे केन्द्र सरकारे दिल्ली सहित देशना केटलाक शहेरना रिटेल बजार में सस्ता दरे टामेटा वेचवानो निर्णय लीधो छे। ग्राहक बाबतोना मंत्रालये जणाव्युं छे के नेशनल एग्रीकल्चर कोओपरेटिव मार्केटिंग फेडरेशन और नेशनल कोओपरेटिव कंज्यूमर्स फेडरेशन शुक्रवारथी टामेटानुं ओछा दरे वेचाण शुरू करशे। दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल में टामेटानुं सस्ता भावे वेचाण करशे। बॉलीवुड अभिनेता सुनील शेट्टीए पण टामेटानो वपराश ओछो कर्यो छे। टामेटाना ऊंचा भावना कारणे सुनील शेट्टी पण चिंतामां छे। सुनील शेट्टीए जणाव्युं छे कि लोको विचारे छे जे बॉलीवुड स्टार होय तेमने कोई चीजना भाव वधे तो कंई फरक पड़तो नथी। जो कि वास्तविकमां एवुं नथी। हालमां टामेटाना भाव वध्या छे आथी तेनो वपराश घटाड़ी दीधो छे। पत्नी माना पण जरूरियात प्रमाणे शाकभाजी खरीदे छे ने तेओ ताजा शाकभाजी खरीदवानो आग्रह राखे छे। भारतना चंद्रयान 3 लॉन्चिंग 14 जुलाई रोज करवामां आवी शके छे। आ मिशन हेठ लैंडर विक्रम ने 23 अने 24 ऑगस्ट की आसपास लैंड करवामां आवी शके छे। 12 जुलाई रोज लॉन्चिंग मामले रिहर्सल करवामां आवशे। श्रीहरिकोटा सतीश धवन स्पेस सेंटर खाते मिशन की तैयारी की समीक्षा करवामां आवी छे। इसरोए पण लॉन्चिंग माटेनी मंजूरी आपी दीधी छे। आवतीकाले इसरोना वैज्ञानिक चंद्रयान 3 ने लॉन्च करवा जई रह्या छे जेना पर समग्र देश दुनिया की नजर छे। त्यारे इसरोना वैज्ञानिकोनी एक टीम चंद्रयान 3 ने लॉन्चिंग पहला आंध्रप्रदेश स्थित तिरुपति वेंकटेश्वर मंदिरे पहोंच्या हता। तेओ चंद्रयान 3 ना लघु मॉडल साथे मंदिरे पहोंच्या अने पूजा अर्चना करी हती। आवतीकाले बपोरे 2 कलाक ने 35 मिनिटे सतीश धवन अंतरिक्ष केन्द्र श्रीहरिकोटा थी चंद्रयान 3 नु लॉन्चिंग थशे। वडाप्रधान मोदी फ्रांस सहित संयुक्त अरब अमीरात 3 दिवसीय प्रवास माटे रवाना थया छे। मीडिया रिपोर्ट्स प्रमाणे पीएम मोदी 13 जुलाई सांजे 4 वागे फ्रांस पहोंचशे। पेरिसना ओर्ली एरपोर्ट पर तेमनुं परंपरागत स्वागत करवामां आवशे। फ्रांस में योजनारी
बेस्टिल डे परेड में मोदी ने विशेष अतिथि तरीके हाजरी आप पीएम मोदी ने आमंत्रण आप पीएम मोदी फ्रांस राष्ट्रपति एम्युनल मैक्रोन ने मिलते पीएम मोदी सेनेट प्रमुख ने मिलया बाद फ्रांस वडाप्रधान एलिजाबेथ बॉन साथ बैठक में हाजरी आपशे। आगामी समय में सुप्रीम कोर्ट ने बे नवा जज मळशे। 5 जुलाई रोज कॉलेजियमे बंने जजों नाम की भलामण केन्द्र ने मोकली थी। जस्टिस उज्ज्वल भुइया हाल में तेलंगाणा हाईकोर्ट चीफ जस्टिस और केरल हाईकोर्ट जस्टिस भाटे छे। महत्वनु छे कि सुप्रीम कोर्ट में वधु बे न्यायाधीश की निमणूक करवामां आवी छे। कॉलेजियमे जस्टिस उज्ज्वल भुइया और जस्टिस एस वेंकट नारायण भाटी की भर्ती अंगे केन्द्र ने भलामण मोकली छे। कायदा मंत्री अर्जुन राम मेघवाले ट्विटर पर पोस्ट करीने बन्ने जजों की निमणूक की जाहेरात करी छे। केन्द्र सरकार ने आरबीआई तरफ थी करंसी अंगे घणीवार मोटा निर्णय करवामां आव्या छे। अगाउ वर्ष 2016 मां नोटबंदी त्यारबाद मार्केट में 2000 रूपयानी नवी नोटो बहार पाड़वामां आवी अने हवे फरी एक बार 2000 रूपयानी नोटो ने चलन मांथी बहार करवानो निर्णय कर्यो छे। रूपया 2000 नी नोटो नी नोट जमा करावा माटे 30 सप्टेम्बर सुधीनो समय आपवामां आव्यो छे। आ दरमियान हवे 1000 अने 500 नी नोट अंगे मोटा अहेवालो सामे आवी रह्या छे। पश्चिम बंगाल विधानसभा में विरोध पक्ष नेता सुवेंदु अधिकारी भाजप सरकार पर आकरा प्रहार करता जणाव्युं कि पश्चिम बंगाल में पंचायत चूंटणी दरमियान हिंसा थई परंतु उत्तर प्रदेश में म्युनिसिपल कोर्पोरेशन की चूंटणी में कोईपण प्रकार की हिंसा थई नथी। प्रदेश में शुं थयुं ए लोको जाणे छे। मोटो दावो करता तेमणे जणाव्युं कि हिंसा पीड़ित लोको माटे सरकार द्वारा मददनी जे जाहेरात करवामां आवी छे ए पण तृणमूल कांग्रेस पार्टी साथे संकळायेला लोकोने ज मळशे। राजस्थान अलवर में एक विचित्र किस्सो सामे आव्यो छे ज्यां एक तरुणे अतिशय गेम रमवाना कारणे मानसिक संतुलन गुमाव्यो छे। मीडिया रिपोर्ट्स प्रमाणे बाळकने अगाउना जीवन विशे कंई पण याद नथी। स्पेशल टीचर भावानी शर्माए आ विशे बात करता जणाव्युं कि तरुण फ्री फायर सहित अन्य ऑनलाइन गेम रमतो हतो ने तेना हार मळी छे। विद्यार्थीना शिक्षके जणाव्युं छे कि कोई व्यक्ति आ गेम में हारे छे तो तेओ सहन करी शकता नथी ने घणीवार आपघात के मानसिक संतुलन गुमावी बेसे छे। माफिया आतिक अहमद और तेना भाई अशरफ अहमद हत्या केस की तपास कर रहे प्रयागराज पुलिस की एसआईटी आज चार्जशीट दाखिल करते। आ चार्जशीट प्रयागराज की सीजेएम कोर्ट में दाखिल कर सूत्रों मान्य है कि घटनास्थले की धरपकड़ कराये त्रण शूटरों सामे चार्जशीट दाखिल कर तपास कर रहे एसआईटी शूटर्स लवलेश तिवारी अरुण मौर्य सन्नी सिंह विरुद्ध चार्जशीट दाखिल कर सके। हत्या केसना त्रणेय आरोपी शूटर हाल प्रतापगढ़ जिला जेल में बंद है।